الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، صدق الله العظيم. علماء گرامی قدر، دانشوران ملت، محترم حاضرین، دینی بھائیوں اور بہنوں، اسلام اور عصری تعلیم کے موضوع پر آج النور اسکول کی طرف سے جو پروگرام منعقد کیا گیا ہے، اس میں مجھے آپ سے اس موضوع پر کچھ گفتگو کرنا ہے. میں سب سے پہلے مولانا ارشد ندوی صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اچھے اور کامیاب اسکول کے قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اس اسکول کے بچوں نے تقریر کا، نظم کا اور مکالمے کا جو پروگرام اردو میں، انگریزی میں، عربی میں پیش کیا، وہ اس بات کی دلیل ہے کہ الحمدللہ باغبان نے باغ پر محنت کی ہے، مالی نے چمن کو خوب سجایا ہے، پھول کھلے ہوئے ہیں اور پھل میٹھے ہیں. اس علاقے کے لوگ بھی مبارکباد کے قابل ہیں کہ ان کے قریب ایک ایسا ماڈل اور آئیڈیل اسکول قائم کیا گیا ہے جس کا نام بھی بہت ہی مبارک ہے، اور الحمدللہ جس بنیاد پر یہ نام رکھا گیا ہے، جس چیز کا نام رکھا گیا ہے، وہ بھی برکتوں سے معمور ہے. النور روشنی کو کہتے ہیں، اور علم سرتا سر روشنی. نور اور علم دونوں میں چولی دامن کا ساتھ ہے. اگر علم ہوگا تو نور ہوگا، یعنی روشنی ہوگی، اور جہاں روشنی ہوگی وہاں علم ہوگا. اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں مختلف مقامات نور کا تذکرہ فرمایا ہے. کہیں فرمایا گیا ہے کہ اللہ نور السماوات والارض، اللہ آسمانوں کا، فضاؤں کا، زمین کا نور ہے. جو کچھ بھی روشنی ہے دلوں میں، دماغوں میں، جو کچھ بھی روشنی ہے اس کائنات میں، اس سب کا خالق اللہ ہے. اللہ ہی نے یہ روشنی عطا فرمائی. کہیں ارشاد فرمایا گیا کہ افمن شرح اللہ صدره للاسلام فهو على نور من ربه، اللہ تعالی جس کے سینے کو روشنی کے لیے کھول دیتا ہے، اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، یعنی اللہ کی اطاعت اور بندگی کے لیے اپنے اندر وہ کوئی تنگی اور دشواری محسوس نہیں کرتا، بلکہ اسے ایسا لگتا ہے کہ اللہ کی بندگی ہی زندگی کا صحیح طریقہ ہے اور وتیرہ ہے. جو راضی ہوتا ہے اللہ کی عبادت پر، اللہ کی بندگی پر، اللہ کی اطاعت پر، دل کی گہرائیوں سے اس نے اس کو قبول کیا ہوتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نور عطا کر دیا گیا، اس کو ایک روشنی دے دی گئی. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بعض اشعار میں یہ بات ذکر کی تھی کہ میں نے استاد محترم حضرت وقیع ابن الجراح سے اس کا ذکر کیا تھا کہ میں بھول جاتا ہوں، حافظہ میرا کمزور ہے،
तो कुछ रहनुमाई फरमाया था कि देखो कभी गुनाह मत करना, बुरा काम मत करना, मासियत की बात मत करना, अल्लाह की नाफरमानी मत करना, इसलिए कि इल्म जो है वो अल्लाह का नूर है और ये नूर उसी को मिलता है जो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करता, जो अल्लाह की बंदगी करता है, उसकी इताअत करता है, उसको खुदावंद कुद्दूस अपना नूर अता करता है, अपनी तरफ से रोशनी दे देता है, तो तारीकियां छट जाती हैं, जुल्मतें चाक हो जाती हैं। फरमाया था कि शकौतु इला वकीइन सुअ हिफ्ज़ी फअरशदनी इला तर्किल मासी फइन्नल इल्म नूरुम मिन इलाहिन व नूरुल्लाहि ला युता लिआसी। मेरे बुजुर्गो, इल्म उस मालूम को कहते हैं या उन मालूमात के लिए लफ्ज़ इल्म इस्तेमाल किया जाता है जिनमें कोई शक शुबह न हो, जिनमें कोई तरद्दुद न हो, यकीनी मालूमात के हासिल करने के लिए इल्म का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। आजकल इस लफ्ज का इस्तेमाल हर तरह की मालूमात के लिए किया जाने लगा है, वो मालूमात जो यकीनी और कतई हैं और वो मालूमात जो यकीनी और कतई नहीं हैं, दोनों के लिए इल्म बोला जा रहा है। ये इल्म के साथ गलती हो रही है, इल्म का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। इल्म कहते हैं किसी हकीकत के जाहिर हो जाने को, जो फैक्ट है अगर वो आप पर मुनकशिफ हो गया, आपको मालूम हो गया, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको इल्म हासिल हो गया, और अगर फैक्ट का पता नहीं चला, हकीकत का पता नहीं चला, महज वहम है, गुमान है, ख्याल है, कयास है, राय है, थ्योरी है, जिसके पीछे यकीन पूरा नहीं है, तो फिर उसे इल्म कहते हैं। उसके लिए और दूसरे अल्फाज अरबी जबान में इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन इल्म का लफ्ज इस्तेमाल नहीं होता, क्योंकि ये लफ्ज बड़ा ही मोतबर लफ्ज है, बड़ा मुस्तनद लफ्ज है, इसका इस्तेमाल अल्लाह के लिए गैबी व शहादा। फरमाया गया खुदा गैब को भी जानता है, जो चीजें छुपी हुई हैं हमारी निगाहों से, हमारे हवास में जो चीजें नहीं आती हैं, अल्लाह उनको भी जानता है, और जिन चीजों को हम देखते हैं अल्लाह उनको भी जानता है। तो अल्लाह के इल्म के लिए लफ्ज इल्म इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए कि खुदा का इल्म कतई होता है, हतमी होता है, यकीनी होता है, वहां शक और शुबे का कोई तसव्वुर ही नहीं है। और उस इल्म की बुनियाद पर जो मालूमात दी जाती हैं वो भी यकीनी होती हैं। अल्लाह ने अपना कलाम अता फरमाया, अपनी किताब नाजिल फरमाई, जो मुकद्दस किताब कुरान की शक्ल में अता फरमाई गई है, वो सरतासर यकीनी है, कतई है, उसमें कोई भी ऐसा पहलू नहीं है जिस पर शक किया जा सके। फरमाया अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। अलिफ लाम मीम, ये तो कोड वर्ड्स हैं जिनसे इशारा किया गया है इस किताब की खास हैसियत की तरफ, और फिर ये फरमाया गया कि ये है वो किताब जिसमें किसी तरह का शक नहीं है, शुबह नहीं है, किसी तरह का कोई तजब्जुब और बेयकीनी की कैफियत नहीं। इसको खुदा ताला ने गाइड बुक बनाया है, और ये गाइड बुक है, रहनुमा किताब है उन तमाम इंसानों के लिए कि जो इस बात की कोशिश करते हैं कि वो गलत चीज़ों से बच जाएं, बुरे अंजाम से बच जाएं, गलत नतीजों से बच जाएं, और अपने मालिक और खुदा के गजब से और नाराजगी से बच जाएं, उनके लिए ये किताब हिदायत नाम। और चूंकि ये किताब सरतासर अल्लाह के इल्म पर मबनी है, खुदा ताला ने अपने इल्म से जो कुछ भी चाहा, कायनात के बारे में फरमाया, आसमानों के बारे में, ज़मीन के बारे में, समंदरों के बारे में, फिजाओं के बारे में, ज़मीन की धातों के बारे में, उड़ने वाले परिंदों के बारे में, जंगल के दरिंदों के बारे में, चौपाओं के बारे में, कीड़ों मकोड़ों के बारे में, जामिद और सॉलिड चीज़ों के बारे में, और सयाल लिक्विड किस्म की चीज़ों के बारे में, और पौधों के बारे में, और दरख्तों के बारे में, और उनके बीजों के बारे में, यानी जितनी भी किस्में इल्म की हो सकती हैं उन सब का तज़किरा
अल्लाह ताला ने अपनी किताब में फरमाया, लेकिन जिन चीज़ों का भी जिक्र किया है वो चीज़ें हैं जिनकी हैसियत महज एक नज़रिए की या एक थ्योरी की नहीं है, बल्कि वो फैक्ट्स हैं जो अल्लाह ताला के इल्म में हमेशा से मौजूद थे और खुदा ताला ने अपने बंदों को उन चीज़ों के बारे में बताना चाहा तो रहनुमाई फरमा दी, उनकी तफसीलात जिक्र। जाहिर है कि जो मालूमात अल्लाह ताला ने अपनी किताब में अता फरमाई हैं, हर वो शख्स जो अल्लाह को मानता है, उसकी किताब को मानता है, उसकी जिम्मेदारी है कि उन मालूमात को हासिल करने की कोशिश करे। मालूमात जो अल्लाह ताला ने अपनी किताब में अता फरमाई हैं वो दो तरह की हैं। एक वो मालूमात है जिनका ताल्लुक हमारे कोड ऑफ कंडक्ट से है, हमारे कानून से है, क्या करना है क्या नहीं करना है, एक दायरा उसका है, कौन सा अकीदा इख्तियार करना है, किस अकीदे से बचना है, कैसी इबादत करनी है, कौन सी इबादत गलत है, तौहीद क्या है, शिर्क क्या है, ईमान क्या है, कुफर क्या है, हक क्या है, बातिल क्या है, सच क्या है, झूठ क्या है। बुनियादी तौर पर फिक्री और एतिकादी दुनिया में जो सच्चाइयाँ हैं उनको बयान फरमाया गया, और फिर पूजा का, इबादत का, बंदगी का तरीका क्या सही है, उस एक अल्लाह की इबादत किस तरह करनी चाहिए, उसके लिए कौन से जाब्ते हैं, पाकी किस तरह हासिल करना चाहिए, पाकी के सिलसिले में क्या कानून है अल्लाह का, इसकी मालूमात दी गई हैं, हिदायत दी गई हैं, अहकाम दिए गए, और इसी के साथ साथ दीगर इबादत, रोज़ा रखना, हज करना, तिलावत करना, अल्लाह का जिक्र करना, और फिर वो चीज़ें जिनका ताल्लुक समाज से है और उनका कानून दिया गया है, किस तरह अपने कुंबे की तश्कील की जाए, किस तरह कोई फ़र्द शादी करे, शादी के लिए पैगाम किसको दे, किस तरह दे, और ये इज़दिवाजी तकरीब कैसे मुनाकिद की जाए, इसमें फजूल खर्चियों से कैसे बचा जाए, जहेज और बारात की वो तमाम लानतें जिनसे माशरा बोझल बन जाता है और माशरती ज़िंदगी दूभर हो जाती है और इज़दिवाजी ज़िंदगी एक मुसीबत बन जाती है, उनसे कैसे बचा जाए, इंसाफ पर और अदल पर मबनी निजाम कौन सा निजाम है, इसको वाज़ेह तौर पर बताया गया। और फिर यह कि हमारे दरमियान लेन देन किस तरह हो, कैसे हम किसी चीज को खरीदें, पैसा किस तरह अदा करें, देने वाले पर क्या जिम्मेदारी है, खरीदने वाले पर क्या जिम्मेदारी है, इसमें सच्चाई और अमानतदारी को किस तरह इख्तियार करना चाहिए, मिलावट से बचना चाहिए, किसी पर ज़्यादती नहीं होनी चाहिए, जुल्म नहीं होना चाहिए, और खरीदने वाले और बेचने वाले के दरमियान सही कंटैक्ट और कंट्रैक्ट होना चाहिए, ताल्लुक भी सही हो, मामला भी सही हो, मुआहदा भी सही हो, कहीं पर कोई फरेब ना हो, मुगालता ना हो, धोखा ना हो, कहीं पर आंखों का काजल निकालने की कोशिश न की जाए, आंखों में धूल न झोंकी जाए, साफ सुथरा मामला, उसकी तफसीलात बयान की गई हैं, उसका निजाम अता फरमाया गया है, और सिर्फ इसी पर इक्तिफा नहीं किया गया बल्कि यह भी बताया गया है कि किसी सोसाइटी को कैसे डेवलप किया जाए, किसी तमद्दुन को किस तरह कायम किया जाए, सिविलाइजेशन के सही माना क्या हैं और उसको कैसे उसमें दागबेल डाली जाती है, उसको संवारा किस तरह जाता है, एक रियासत किस तरह वजूद में लाई जाती है, हाकिम पर क्या जिम्मेदारियां हैं, रियाया पर क्या जिम्मेदारियां हैं, मुंतजमीन पर और सेक्रेटेरिएट पर क्या जिम्मेदारियां हैं, इंसानों के मुख्तलिफ तबकात को दी गई हैं, और उनमें फिर वही बात के बैलेंस कायम रहे, इंसाफ हो, अदल के तकाजे पूरे किए जाएं, कोई शख्स किसी पर जाती में मुलव्वस ना हो, कोई किसी को ईजा ना पहुंचाए, इस तरह का एक निजाम सियासत का, तमद्दुन का, तहजीब का, मामलात का, मुआशरत का, समाजियात का, इबादात का और अकायद का अता फरमाया गया। एक पहलू कुरान पाक का यह है, इसको तशरीई कानूनी इल्म है, कानून का इल्म है, जो लॉज और बाई लॉज है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है,
जो कुरान पाक के जरिए से तमाम इंसानों को दिया गया है, इसलिए कि कुरान तमाम इंसानों की किताब है, मैनकाइंड और ह्यूमन बीइंग की किताब है, क्योंकि इस किताब को लेकर जिस नबी को मबूस किया गया, भेजा गया, बरपा किया गया, वो ग्लोबल नबी, इंटरनेशनल नबी, पूरी दुनिया के नबी, बल्कि कहिए कि पूरी कायनात पर हुज्जत कायम करने के लिए खुदा ताला ने फरमाया कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको सारी दुनिया के लिए, दुनिया के तमाम इंसानों के लिए, दुनिया में जितनी चीजें हैं उन सब के लिए आपको रहमत बनाकर भेजा है। आप हिदायत हैं, आप रहमत हैं, आप शफकत हैं, आप करम की बारिश हैं। इस हैसियत से आपको भेजा है। वमा अरसलनाका इल्ला काफ्फतन लिन्नास बशीरन व नज़ीरा। हमने तमाम इंसानों के लिए आपको खुशखबरी देने के लिए भेजा है और आगाह करने के लिए भेजा है। कहीं फरमाया कि कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ। ए नबी, आप कह दीजिए तमाम इंसानों से कि मैं तुम सब के लिए आया हूँ, तुम सब का रसूल हूँ, तुम सब का प्रॉफिट हूँ, अल्लाह की खबरें लेकर आया हूँ, तुम्हें देने आया हूँ। यानी पूरी इंसानियत की इस्लाह मेरा मिशन है। हर इंसान को सही होना चाहिए, हर इंसान को अदल और इंसाफ पर कायम होना चाहिए। उसके लिए मैं एक किताब लाया हूँ जो लास्ट बुक है, आखिरी किताब है। यह किताब तुम्हारे सामने पेश की जा रही है। इस किताब में एक तरफ तो खुदा ताला ने तुम्हें कॉन्स्टिट्यूशन दिया है, लॉज और बाई लॉज दिए हैं, कोड ऑफ कंडक्ट दिया है, दूसरी तरफ इसमें वो इल्म है जो तकवीनी इल्म कहलाता है। यानी इस कायनात में जो चीजें भी अल्लाह ताला ने पैदा फरमाई हैं, उनके इल्म के इशारे दे दिए गए हैं। वो इल्म चाहे जमीन के अंदर की तहों में धातुओं का इल्म हो, या सयाल मादों का इल्म हो, पेट्रोल और डीजल और मिट्टी के तेल का इल्म हो, या जमीन के अंदर सोने की कानों और लोहे की कानों का इल्म हो, या पहाड़ों का और पहाड़ों की तहों में और जमीन की तहों में संगमरमर और पत्थर की किस्मों का हो, या समंदरों का और उनके मोतियों का हो और उनके तरह तरह के जवाहरात का इल्म हो, या फिजा की गैसेस का इल्म हो और लेयर्स, जो सात लेयर्स फिजा के अंदर हैं, उनका इल्म हो, या सितारों का, सैयारों का, कहकशाओं का इल्म हो, चांद का, सूरज का इल्म हो, या इस दुनिया में जो मुख्तलिफ किस्म की चीजें बसती हैं उनका इल्म हो। ये इल्म भी वो है जिसको खुदा ताला ने अपने कलाम पाक में इस कसरत से बयान फरमाया है, जिससे साफ ये जाहिर होता है कि वो अपने बंदों से ये कह रहा है कि इस इल्म को हासिल करना तुम्हारी जिम्मेदारी है, क्योंकि जब तक ये इल्म तुम्हारे पास नहीं होगा, तुम इस कायनात की बागडोर हाथ में संभाल नहीं सकोगे और उसकी लगाम अपने हाथ में ले नहीं सकोगे और उसको सही रुख पर लेकर चल नहीं सकोगे। कुरान पाक जब नाजिल होना शुरू, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के मुकर्रमा से दूर नूर के पहाड़ के एक गार में, जो पहाड़ है उसका नाम जबल नूर है, रोशनी का पहाड़, और इस पहाड़ की चोटी पर एक गार है जिसका नाम है गार हिरा। हिरा के गार में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते थे, तन्हाई में इंसानों के बारे में सोचते थे, किस तरह मैं इनकी रहनुमाई करूं, कैसे इनको बुरे माहौल से निकालूं, ये शराब पी रहे हैं, ये जुए खेल रहे हैं, ये जुल्म कर रहे हैं, ये औरतों के इस्तेहसाल कर रहे हैं, ताकतवर कमजोर को दबा रहा है और कुशलता चला जा रहा है और पूरा माशरा करप्ट हुआ चला जा रहा है। अरब का माशरा हो या इंडिया का माशरा, इजिप्ट का हो या इराक का माशरा, सीरिया का हो या यमन का माशरा, रोमन एम्पायर का हो या पर्शियन एम्पायर का, पूरी दुनिया में करप्शन फैला हुआ था। छठी सदी ईस्वी में करप्शन ऐसा गालिब आ गया था कि कुरान पाक को कहना पड़ा कि ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अयदी नास लियुज़ीक़हुम बअद अल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। खुश्की में और तरी में करप्शन गालिब आ चुका है और ये सब इंसानों के करतूतों का नतीजा है। खुदा ताला इंसानों के करतूतों का मजा उन्हें चखाना चाहता है ताकि फिर वो हक की तरफ पलट कर आए। फरमाई गई ऐसी फिजा में जो बहुत ही संगीन थी और जिसमें इंसानियत का दुख दर्द समझने वाले लोग जैसे कि नहीं रह गए थे। कुछ लोग थे तो ऐसे जैसे रात में जुगनू हो, जिनकी रोशनी से रास्ता
रास्ता चलने वालों के लिए रास्ता आसान नहीं होता। जुगनू बस अपने को रोशन रखता है, लेकिन वो चिराग नहीं है रास्ते का जिसकी रोशनी में लोग सफर कर सके। वो बिजली नहीं है, वो राड नहीं है, वो उस तरह की रोशनी फराहम नहीं करता। ऐसे माहौल में अल्लाह ताला ने रिविलेशन का आगाज, उसकी इब्तिदा जब फरमानी चाहिए, यानी ये चाहा कि अल्लाह की तरफ से सबसे पहला मैसेज आए, तो क्या मैसेज क्या था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इक्रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक्रा वरब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल कलम, अल्लम अल इंसान मा लम यालम। शुरू करो अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान है, जो बहुत ही करम फरमाने वाला है। पढ़ो अपने परवरदिगार का नाम लेकर जिसने सब कुछ पैदा फरमाया है, जिसने इंसान को खून के एक लोथड़े से पैदा किया है। पढ़ो, तुम्हारा परवरदिगार बहुत करम फरमाने वाला है। कलम के जरिए सिखाया और इंसान को वो सब कुछ सिखाया जिससे इंसान वाकिफ नहीं था। इंसान को सिखाया, इंसान के परवरदिगार ने सिखाया, कलम का इस्तेमाल सिखाया, कलम से किताबें तैयार की गईं, इल्म को महफूज किया गया, कलम से बच्चे के लिए हुरूफ लिखे गए, हुरूफ शनासी की तरबियत दी गई। लेकिन सबसे पहली बात यह फरमाई गई कि इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, जब पढ़ो तो अपने परवरदिगार को मत भूलना। ऐसा इल्म मत हासिल करना जो तुम्हें अपने मालिक, जो तुम्हें अपने परवरदिगार से दूर कर दे। वो इल्म नहीं, वो धोखा है और फरेब है। इल्म वो होना चाहिए जो तुम्हें अपने मालिक से जोड़े, अपने परवरदिगार से जोड़े, अपने अल्लाह से, अपने ईश्वर से, अपने भगवान से, जो तुम्हारा रابطہ कायम करे, जो तुम्हें ये बताए कि तुम अल्लाह की क्रिएशन हो, वो क्रिएटर है। जो इल्म ये हकीकत बताए, जो इल्म फैक्ट्स और फिगर्स तुम्हारे सामने रख दे, उस इल्म को पढ़ो अपने अल्लाह को याद करते हुए, रब को याद करते हुए, परवरदिगार को याद करते हुए। और पैदा किया, जब फरमा दिया गया तो इसका मतलब यह हुआ कि अल्लाह ने जो कुछ भी पैदा किया है यह सब तुम्हारी किताबें हैं, इन सब को पढ़ो। अल्लाह खालिक है और इस सारी कायनात उसकी मखलूक है, उसकी कुदरत का करिश्मा है, उसकी ताकत की तजल्ली है। हर हर जर्रे में, हर हर पत्ते में, हर हर बूटे में, फूल की हर पंखड़ी में, हर बीज में, हर दरख्त में, दरिया के हर कतरे में, बादल से बरसने वाले पानी की हर बूंद में, फिजा की हर लहर में, आसमान के हर सितारे में, इंसानों के हर फर्द में, जानवरों के हर वजूद में, हर चीज में खुदा की तजल्ली है। अगर इंसान दिल की आंख रखता है तो वो हर चीज के अंदर खुदा की कुदरत देखेगा, उसकी तखलीक देखेगा, उसकी करिश्मा साजी देखेगा। और कहने वाले ने सही कहा, वफी कुल शैइन लहू आयतुन तदुल्लु अला अन्नहु वाहिदु। हर हर चीज के अंदर अल्लाह की निशानी मौजूद है जो इस बात का पता देती है कि अल्लाह एक है। एक है इसलिए सिस्टम एक है, एक है इसलिए यकसानियत, एक है इसलिए वहदत, एक है इसलिए एक कानून कार फरमा है, दो कानून नहीं। अगर दो खुदा होते संसार में तो दोनों भला होते संसार में। उसी का सिस्टम और निजाम इस पूरी कायनात में कार फरमा है। सूरज और जमीन और चांद अपने मदार पर हरकत कर रहे हैं और अपनी कहकशाओं को लेकर सूरज रवा दवा है, अपने सोलर सिस्टम के साथ चलता चला जा रहा है। यह बात दुनिया को बहुत देर से मालूम हुई, लेकिन अल्लाह क्योंकि हर चीज जानने वाला और पैदा करने वाला है, इसलिए उसने अपनी किताब में पहले ही 1400 साल पहले फरमा दिया था, वश्शम्सु तजरी लिमुस्तकर्रिल लहा ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़िल अलीम। सोलर सिस्टम, सूरज अपने सिस्टम के साथ और अपनी कहकशां के साथ रवां दवां है, जहां खुदा ताला ने उसकी आखिरी मंजिल रखी है, यानी जब ये दुनिया धरम भरम होगी अपने उस जाए करार तक वो रवां दवां है, चल रहा है, उसको ठहराओ नहीं, एक मिनट के लिए वो ठहरता नहीं। अपने मदार पे भी उसकी हरकत हो रही है और
साथ ही साथ वो फिजाए बसीत के अंदर दौड़ता चला जा रहा है। यही सूरत हाल इस ग्लोब की है जिसको हम दुनिया कहते हैं, उस चांद की है जो सबसे करीब है इस ग्लोब के। फरमाया कुल्लुन फी फलकिन यस्बहून, जितनी भी ये चीजें हैं सब गोलाई के साथ तैर रही हैं। जैसे कोई चीज जमीन में तैरे, गेंद डाल दें आप किसी नदी में और उस नदी में बहाव के रुख पर गेंद तैरती चली जा रही हो, ऐसे ही इस पूरी फिजा के अंदर दुनिया तैर रही है, चांद तैर रहा है, जितने भी सितारे और सैयारे तैर रहे हैं। ये वो साइंटिफिक फैक्ट है जो दुनिया को बहुत बाद में मालूम हुआ, लेकिन कुरान पाक के जरिए 1400 साल पहले मुसलमानों को मालूम। नतीजा है कि जहां तक एस्ट्रोनॉमी का ताल्लुक है, इल्म फलकियात का ताल्लुक है, पूरी दुनिया में दुनिया के तमाम साइंसदानों ने मुसलमानों का लोहा माना कि ये इल्म मुसलमानों के जरिए से यूरोप को मिला, स्पेन के जरिए से फ्रांस में और जर्मनी में और दीगर यूरोपियन कंट्रीज में ये इल्म मुंतकिल हुआ। मैं अमेरिका गया था, वाशिंगटन के एक म्यूजियम में जाना हुआ जहां पर साइंस की तमाम ईजादात का और तहकीकात का तस्करा था, तो एस्ट्रोनॉमी का जो डिपार्टमेंट था उस पर जली हुरूफ में यह बात लिखी हुई थी कि यह इल्म सरता सर मुसलमानों का रहीन मिन्नत है, मुसलमान फलकियात के माहिरीन ने यह इल्म दुनिया को अता किया। इसलिए अता किया कि मुसलमान अपनी पहली किताब के जरिए ये जान चुके थे कि दुनिया ग्लोब है और जितने सैयारे हैं ये ग्लोब है, यानी गेंद किसी शक्ल लगते हैं, थोड़ा सा उसमें कहीं कहीं पर दबाव है, बैजावी शक्ल जैसे अंडे किसी होती है उससे मिलती जुलती शक्ल है, लेकिन ये अपनी जगह पर भी हरकत कर रही है दुनिया, और इसी तरह ये दुनिया रवा धवा है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक, और सबसे पहली वही में अल्लाह की तरफ से जो सबसे पहला मैसेज आया इसमें फरमाया गया कि पढ़ो अपने परवरदिगार का नाम लेकर। क्या इसका जवाब नहीं दिया गया, लेकिन इसका जवाब लफ्जों की सिलवटों में रख दिया गया, यानी ये नहीं कहा गया पढ़ो ये और ये और ये, क्योंकि अगर जिक्र करना शुरू किया जाता तो एक लंबी चौड़ी किताब सिर्फ इस आयत के अंदर आ जाती, इसलिए कि दुनिया के सैकड़ों हजारों उलूम का तस्करा करना पड़ता। इसलिए खुदा ताला ने यह फरमा दिया मैं खल्लाक हूं, यह सारी दुनिया कायनात मेरी पैदा करदा है, मैंने जो कुछ भी पैदा किया है वो मेरी दलील है, मेरी निशानी है, उसमें मेरी तजल्ली है, लिहाजा मेरी तजल्ली को पढ़ो, यानी मेरी कुदरत के हर करिश्मे से यह इशारा मिल गया पहली वही में कि अल्लाह की तमाम मखलूकात का पढ़ना मतलूब है। और जो लोग अल्लाह की मखलूकात को पढ़ेंगे, गौर करेंगे, फिक्र करेंगे, उनकी गहराई में उतरेंगे, उनकी सीक्रेट्स को जो उनके राज हैं उनको पाने की कोशिश करेंगे, अल्लाह सबसे ज्यादा उनकी तारीफ करता है। फरमाया गया इन्ना फी खल्क़ السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار। आसमानों और फिजाओं और हवाओं और जमीन और इन तमाम मखलूकात जो जमीन और फिजा के अंदर है, इनकी पैदाइश में, इनको पैदा करने में और उनकी तख्लीक में अल्लाह की बड़ी बड़ी निशानियां हैं। लआयात किसके लिए हैं? ये उनके लिए हैं जो दानिश्वर हैं, जो अकलमंद हैं, जो सही माना में आलिम हैं, जो साहिब फिक्र हैं, जो गौर व फिक्र करने वाले हैं, जिनके सर के अंदर मग्ज है, जिनमें सेल हैं, सेल गौर व फिक्र करने की सलाहियत रखते हैं, जिनकी बैटरी चार्ज होती रहती है, जो चीजों के बारे में समझने की इस्तेदाद रखते हैं। फरमाया आयात लिउलिल अलबाब, उलुल अलबाब कहते हैं अकलमंद। फरमाया कि निशानियां हैं पूरी इस फिजा में, पूरी कायनात में भरी पड़ी है अल्लाह की निशानियां, और लेकिन उन लोगों के लिए फायदा उन्हें हासिल होगा जो दानिशमंद है और अकलमंद है। कौन लोग हैं जो दानिशमंद कहलाने के मुस्तहिक हैं? फरमाया दो बातें उनके अंदर होनी चाहिए, एक तो ये कि उठते बैठते लेटते हर हालत में वो अपने मालिक को याद रखें, कभी भुलाएं नहीं।
यानी हर हालत में उन्हें यह महसूस हो कि जो कुछ हो रहा है वो अल्लाह की कुदरत से हो रहा है। इसलिए वो अल्लाह को याद रखें, जबान से भी याद करें, दिल से भी याद करें, अमल से भी याद करें। और दूसरी सिफत उनकी बयान की गई, वयतफक्करूना फी खल्किस समावाति वल अर्द, आसमानों और जमीन की मखलूकात पे गौर करें। खल्क के माने पैदा करने के भी हैं और मखलूक के भी हैं, मस्दर दोनों मानों में इस्तेमाल होता है। यानी एक माने हुए पैदा करने के, उसके लिए भी लफ्ज खल्क बोला जाता है, और कभी मस्दर बोल के मखलूकात मुराद होती है, मुराद मखलूकात इस समावाति वल अर्द, और जमीन में जो मखलूकात अल्लाह की फैली हुई है, अल्लाह ने जिन चीजों को पैदा किया है, जो लोग उन पर गौर करेंगे, तदब्बुर करेंगे, उनके बारे में सोचें, अल्लाह के नजदीक वो दानिश्वर वो अकलमंद। और ऐसे लोगों के बारे में फरमाया गया कि जो वाकई सच्चाई के साथ किसी चीज पर रिसर्च करेंगे और लेबोरेटरी में ले जाकर ये जानना चाहेंगे कि इसके सीक्रेट्स क्या हैं और इसके फैक्ट्स क्या हैं, और साइंटिफिक सिर्फ थ्योरीज नहीं बल्कि फैक्ट को दरियाफ्त करने के लिए जो प्रोसेस है साइंटिफिक, उस प्रोसेस को इस्तेमाल करके उस चीज की हकीकत तक पहुंचेंगे, जर्रे के अंदर क्या है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की हकीकत क्या है, न्यूट्रॉन की हकीकत क्या है, जो इस बात को जानना चाहेंगे, जो इंसान के एक एक रेशे को और जीन को, जिस जीन के अंदर इंसान की पूरी डायरी मौजूद है और 30 लाख मालूमात इंसान के एक एक रेशे के अंदर दर्ज कर दी गई हैं, एक जबरदस्त कुतुबखाना है जिसमें इंसान के आबा व अजदाद, उसके माँ बाप, दादा नाना वगैरह वगैरह सबकी कहानी मौजूद है, और उसको देखकर आप इंसान के बारे में पूरी सवाने लिख सकते हैं, पूरी जिंदगी उसकी दरियाफ्त कर सकते हैं। फरमाया कि अल्लाह की जो मखलूकात फैली हुई हैं, इन पर गौर व फिक्र करने वाले लोग अकलमंद हैं, और जब ये सही माना में गौर करते हैं तो क्या नतीजा निकलता है, रब्बना मा खलकता हादा बातिला, ए मालिक, ए परवरदिगार, मैंने जर्रे का मुताला किया, इसको तूने बेकार नहीं पैदा किया, मैंने पानी का मुताला किया, मैंने ऑक्सीजन का और हाइड्रोजन का मुताला किया, इसको तूने बेकार नहीं पैदा किया, मैंने गैसेस का मुताला किया, इसको तूने बेकार नहीं पैदा किया, मैंने जमीन की धातुओं को पढ़ा, इनको बेकार नहीं पैदा किया, कोई चीज बेकार और फजूल नहीं पैदा की है मालिक तूने, हर चीज काम के लिए है, उसका कोई मकसद है। ए अल्लाह, तेरी जात बड़ी बुलंद है, तू बहुत पाक है, बेऐब है, तेरे अंदर कोई कमी नहीं, कमी है तो हमारे अंदर है, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा और अपनी दोजख के अजाब से हमारी हिफाजत फरमा। कुरान पाक का अंदाज, उसका कहना है कि हर चीज का मुताला करो, लेकिन मुताला बिस्मिर रब, यानी रब की सिफत और रब की तजल्ली और रब की जात और रब की कुदरत और रब के जलाल और रब की किबरियाई और रब की करिश्मा साजी को अपने जहन में रखते हुए और उस पर ईमान लाते हुए और उस पर यकीन रखते हुए रिसर्च करो, स्टडी करो, रीड करो, पढ़ो चीजों को, मुताला करो चीजों का, जाहिल मत बन के रहो, निगाह इस तरह मत डालो जैसे कोई जाहिल बद्दू और कोई महज एक नादान काश्तकार और नादान मजदूर और नादान सनतकार किसी चीज पर निगाह डालता है। पर मैं कि इस तरह की चीजों को मत देखो, बल्कि हर चीज की गहराई में उतर कर ये मालूम करो कि इसको किस लिए पैदा किया गया, और क्यों मालूम करो, इसलिए कि जो चीज भी पैदा की गई है तुम्हारे लिए की गई है, उसका इस्तेमाल करो। फरमाया, खलकलकुम मा फिल अर्दि जमीआ, अल्लाह ने तुम्हारे लिए बनाया है, जो तुम्हारे लिए बनाया है तो इस्तेमाल करो, जानो इसको। एक दर्जी को यह मालूम होता है कि मुझे कपड़ा कैसे सीना है, एक लोहार को मालूम होता है कि लोहे को कैसे नर्म करके जिस सांचे में ढालना है उसको ढालना है, एक सुनार को मालूम होता है कि मुझे सोने को कैसे पिघलाना है और फिर उससे कैसे जेवरात बनाने हैं, एक मजदूर को मालूम होता है कि मुझे किस तरह से सामान को उठाना है, ईंटों को उठा के मिस्त्री को देना है, एक मिस्त्री को मालूम है कि कैसे ईंटों को रखना है, चुनना है और इमारत तैयार करना है, एक इंजीनियर को मालूम है कि कैसे ड्राफ्ट तैयार करना है या नक्शा बनाना है, या अगर इलेक्ट्रॉनिक का वो इंजीनियर है तो इलेक्ट्रॉनिक के सिलसिले का काम करना है, इलेक्ट्रीशियन को, एक वायरमैन को मालूम है कि मुझे किस तरह तारों से काम लेना है और इलेक्ट्रिसिटी कैसे तारों के अंदर दौड़ाना है, एक डॉक्टर को मालूम है कि मुझे किस तरह मरस को समझना है और दवा देना है और उसका इलाज करना है। जिस डिपार्टमेंट का आदमी है उसको उस डिपार्टमेंट की मालूमात पहले हासिल करनी है और मालूमात के बाद फिर एक्सपेरिमेंट करने हैं, उन मालूमात का इस्तेमाल करना है,
तो ये सब हमारी दुनिया में जरूरत हम हैं, हैं तो यहाँ गिजा हमारी जरूरत है, पानी हमारी जरूरत है, दवा हमारी जरूरत है, कपड़ा हमारी जरूरत है, मकान हमारी जरूरत है, शहर और शहर का तमद्दुन हमारी जरूरत है, सड़कें हमारी जरूरत हैं, होटल्स हमारी जरूरत है, वगैरह वगैरह जितनी चीजें भी वजूद में आ रही हैं जो आपके माहौल में मौजूद है वो आपकी जरूरत है, और जरूरत के लिए उनका इल्म मतलूब है, क्योंकि जो इंसानी जिंदगी की जरूरत है उसका इल्म, उसके इल्म के वो जरूरत कभी सही तरीके पर पूरी हो ही नहीं सकती। हमारी जरूरत है दवा इस्तेमाल करना, और बीमार होना यह हमारी फितरत है। अब फितरत से हम बीमार होते हैं और जरूरत है दवा का इस्तेमाल करना, तो दवाओं का इल्म और फार्मेसी की नॉलेज और इसी के साथ साथ मेडिकल साइंस का इल्म, ये शरई तौर पर भी लाजिम है और तकवीनी तौर पर एक हकीकत। यानी अगर एक डॉक्टर किसी मुआशरे में नहीं है तो इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने और उलमाए किराम ने लिखा है कि अगर किसी सोसाइटी में मुसलमानों के दरमियान एक डॉक्टर नहीं है तो सारे मुसलमान गुनहगार होंगे, इमाम गज़ाली की तहरीर है। और उन्होंने बड़ा जोर दिया है कि उनके जमाने में जब लोगों का हाल यह था कि हर शख्स फिका पढ़ रहा है, फिका पढ़ रहा है ताकि वो कानून पढ़ के काजी बन जाए, वकील बन जाए, और दूसरे शोबे इल्म के छोड़ दिए हैं, तो उन्होंने तवज्जो दिलाई कि भाई ये क्या बात है, हर आदमी जो है सिर्फ मौलवी मुल्ला बन जाए या फकीह और मुफ्ती बन जाए तो माशरे में दीगर जरूरियात कौन पूरी करेगा। फिर उन्होंने फरमाया कि हर इल्म जो जरूरत है माशरे की फर्ज किफाया है, जैसे जनाजे की नमाज फर्ज किफाया है कि अगर कोई शख्स जनाजे की नमाज ना पढ़े और जनाजे को कोई दफनाए नहीं, पड़ा रहने दे, चील कौवे कुत्ते लाश को भंबोड़ते रहे, अगर इस हालत में छोड़ दे तो पूरी सोसाइटी गुनहगार हो। जैसे जनाजे की नमाज छोड़ने और दफन को छोड़ने की बुनियाद पर सब गुनहगार होंगे, अगर पूरी सोसाइटी में डॉक्टर नहीं है, इंजीनियर नहीं है, साइंटिस्ट नहीं है, फार्मेसिस्ट नहीं है, हमारी जरूरियात के अफराद नहीं है, तो पूरी मिलत मसला फिकही है और किताबों में इसकी सराहत उलमाए हक ने फरमाई है। तो शरी एतबार से उसका एक दर्जा है और कायनाती एतबार से वो अल्लाह की जात और सिफात पर ध्यान देने का एक जरिया है। ये कायनात का मुताला फिर हकीकत इल्म इलाही और मारिफत इलाही का रास्ता है, ये जीना है जिस पर हम चढ़ते हैं और हमें मेराज हासिल होती है अल्लाह की मारिफत की। और इसीलिए फरमाया गया कुरान पाक की पहली सूरह में अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें हैं उस अल्लाह के लिए और शुक्र है उस अल्लाह के लिए जो हर उस चीज का मालिक भी है, परवरदिगार भी है, परवान चढ़ाने वाला भी है, तकमील तक पहुंचाने वाला भी है, जो अल्लाह की मारिफत की निशानी, आलमीन के माने अल्लाह की मारिफत की निशानी। आमतौर पर लोग तर्जुमा बस ये कर देते हैं जहानों का रब है, जहन नहीं मुंतकिल हो पाता उसकी गहराई की तरफ। अरबी जबान से जो लोग वाकिफ हैं वो जानते हैं आलम के माने मा युअलमु बिही, जिसके जरिए किसी चीज को जाना जाए उसे, जिस चीज के जरिए किसी को जाना जाए उसे आलम कहते हैं। यहां मुराद ये है कि जितनी भी चीजें इस कायनात में है उनके जरिए अल्लाह को जाना जाता है, इसलिए वह आलम। तो रब्बुल आलमीन का मतलब वो रब है, परवरदिगार है इस पूरी कायनात का, और ये पूरी कायनात खुदा की मारिफत का जरिया है, खुदा तक पहुंचाने का जरिया है। इसलिए बड़ा ताज्जुब होता है जब मैं सुनता हूं कि लोग कहते हैं इस्लामी तालीम, दीनी तालीम, असरी तालीम, जदीद तालीम, स्कूल की तालीम, कॉलेज की तालीम, ये सब फजूलियात और बकवास है, बकवास। इल्म इन खानों में तकसीम नहीं है, इल्म न पुराना है न नया है, न मुल्ला है न मिस्टर है, न सूफी है न दरवेश है, इल्म इल्म है, वो एक वहदत, एक इकाई है। इल्म के माने हकीकत का जानना, अब जो हकीकत आप जाने उसके साथ इल्म जुड़ जाएगा। इल्म को असरी कहना ये असरी इल्म है, यानी हिसाब का इल्म असरी इल्म है, मैथ असरी इल्म है, बेवकूफ होगा जो ये कहेगा। मैथ हुजूर पाक अलैहिस्सलाम को आती थी, अबू बकर उमर और उस्मान बेहतरीन मैथ के माहिरीन थे, बड़े बड़े दकीक मसले हिसाब के मीरास के चुटकियों में हल करने वाले थे,
और हिसाब कईल हजरत नूह को भी आता था, और हजरत हूद को भी आता था, और हजरत साले को भी आता था, और हजरत आदम को भी आता था। वो मैथ के अगर आप ये कहेंगे साहब जनरल नॉलेज ये आज का असरी इल्म है तो बेवकूफी है। सबसे ज्यादा जनरल नॉलेज हजरत आदम को दी गई थी। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा में फरमाया अल्लम आदम अल अस्मा कुल्लहा, अल्लाह ताला ने इस पूरी कायनात की तमाम चीजों के नाम और उनकी खुसूसियात और उनके फायदे और उनके काम आदम को बता दिए थे, सिखा दिए थे। इतनी जनरल नॉलेज किसी को है? अगले आला से आला इंग्लिश मीडियम स्कूल के किसी अच्छे से अच्छे बहुत टैलेंटेड और ब्रिलियंट स्टूडेंट को ले लीजिए और उससे पूछिए तो बस जितनी किताब पढ़ाई गई उससे ज्यादा तो उसे कुछ आता नहीं। लेकिन हमारे जो अब्बा हैं वो सबके अब्बा, हिंदुओं के अब्बा, जैनियों के अब्बा, बुद्धिस्टों के अब्बा, ईसाइयों के अब्बा, हम सब के फादर, पहले इंसान आदम अलैहिस्सलाम, उनकी जनरल नॉलेज इतनी जबरदस्त थी कि कोई चीज ऐसी नहीं रह गई थी जिसके बारे में जानते ना। उन्हें मालूम था पौधों के बारे में, उन्हें मालूम था जानवरों के बारे में, यानी जुलाजी का इल्म हो या बॉटनी का इल्म हो, उन्हें मालूम था रास्तों के बारे में, ज्योग्राफी के इल्म हो उनके, उन्हें मालूम था अल्लाह की तरफ से सितारों सैयारों के बारे में, एस्ट्रोनॉमी का इल्म हो उन्हें मालूम था, हयातियात के बारे में और मुख्तलिफ किस्म की चीज़ों की जिंदगी के बारे में और जमादात के बारे में, यानी फिजिक्स का इल्म हो या केमिस्ट्री का इल्म हो या बायोलॉजी का इल्म हो, ये सारा इल्म आदम को दिया गया था। यानी जैसे एक बीज के अंदर पूरा दरख्त छुपा होता है, एक बीज में, चावल के एक बीज में, एक दाने में आप कह सकते हैं ये पौधा छुपा हुआ है जिसके अंदर 7 बालियां होंगी, हर बाली में 100-100 दाने होंगे, और इसका मतलब ये कि इस बीज में 700 दाने हैं और पत्ते भी हैं और इसके अंदर शाख भी है। तो आप कहेंगे क्या कैसे है? लेकिन हकीकत है कि है, जब इसको आप लगाएंगे और ये बीज अपना काम करेगा और जमीन के जर्रात और पानी के कतरात से इसकी मुलाकात होगी तो उसके बाद ये अपनी कौपल निकालेगा और फिर वो वक्त आएगा कि ये एक दाना सैकड़ों दाने देगा। आम की एक गुठली और अखरोट का एक भी पौधा कितने बहुत से अखरोट रखता है, और सेब का एक पौधा और एक दाना कितने सेब रखता है, खजूर की एक गुठली कितने खजूर रखती है, इसको तो अल्लाह ही जानता है। और इस इंसान के बारे में गौर फरमाइए कि जिसका हाल ये है कि मर्द और जन के ताल्लुक के नतीजे में इंसान के अंदर से निकलने वाले जुर्सुमे करोड़ों की तादाद में होते हैं, यानी करोड़ों इंसान हर वक्त इंसान से तैयार होने के लिए, इंसान के करोड़ों डुप्लीकेट तैयार हों हर वक्त हो सकता है। लेकिन खुदा ताला ने सिस्टम ये बनाया है कि रहम मादर में किसी एक जुर्सुमे के लिए फैसला होता है, करोड़ों में से किसी एक के लिए तौफीक दी जाती है, फैसला होता है कि किसको क्या मिलेगा, लड़की मिलेगी या लड़का मिलेगा, और किसके लड़कियां ही लड़कियां होंगी और किसके लड़के ही लड़के होंगे और किसको कुछ भी नहीं मिलेगा, ये उसकी तरफ से फैसले। तो इस कायनात के इल्म का जहां तक ताल्लुक है उसको अगर आप बांट दें कदीम में, जदीद में, इस्लामी में, गैर इस्लामी में, तो आप जुल्म कर रहे हैं। जितने भी कायनाती उलूम है सब इस्लामी है, किसने कहा कि वो गैर इस्लामी है? किसने कहा? अगर आपने ये कहा कुरान इस्लामी इल्म है तो कुरान पूरी कायनात पर छाया हुआ है, पूरी कायनात के उलूम का सत और निचोड़ कुरान पाक में जिक्र कर दिया गया है। फरमाया मा फर्रतना फिल किताबी मिन शई, हमने इस किताब मुबारक में कोई कमी नहीं छोड़ी है। लेकिन बस कुरान के हर कतरे में एक दरिया है, कुरान पाक के हर जर्रे में एक कहकशां है, कुरान पाक के हर लफ्जे में कई कई जिल्द किताब है, कुरान पाक एक बहर बेकरां है। कुरान पाक के बहर बेकरां में ये सातों समंदर इस तरह गुम हो जाएंगे कि जैसे एक कतरा किसी रेगिस्तान में गुम हो जाता है। लिहाजा कुरान पाक ने तफसीलात छोड़ दी आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। कुरान में अगर एक लफ्ज बोला गया कि पाकी इख्तियार करो तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान के जाहिर की पाकी और बातिन की पाकी और कपड़े की पाकी और जिस्म की पाकी और जगह की पाकी और कालीन और चादर की पाकी और आईने की पाकी और लोहे की पाकी और किस नजासत से किस तरह की पाकी और किस तरह हो, इसको सैकड़ों सफहात में बयान फरमाया।
जो बात अल्लाह ने एक लफ्ज में कह दी, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस एक लफ्ज के अंदर से इल्म के दरिया बहा दिए। अल्लाह ने फरमाया अकीमुस्सलाह, नमाज कायम करो, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी ऐसी तशरीह फरमाई कि नमाज फज्र की, जोहर की, असर की, मगरिब की, ईशा की, सुन्नत नमाज, नफल नमाज, हाजत की नमाज, शुक्र की नमाज, इस्तिखारे की नमाज, बेशुमार नमाजों की तफसीलात ऐसी खोल के रख दी कि इंसानी अकल हैरान होकर रह गई। कुरान पाक ने कहा कि भाई तुम्हारे दरमियान जो बेशादी शुदा लोग हैं उनकी शादी करो, ये फरमा दिया। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फैमिली लॉज इतनी तफसील के साथ बयान फरमाए कि कई कई वॉल्यूम के अंदर फैमिली लॉज जिक्र किए गए और इतना मुरतब और मुनज्जम बयान फरमाया गया कि अगर इस्लाम के फैमिली लॉज इख्तियार कर लिए जाएं तो कभी भी कोई जुल्म करके किसी औरत को तलाक नहीं देगा, और कभी कोई मर्द किसी औरत पर ज्यादती नहीं करेगा, और कभी कोई औरत किसी मर्द को नहीं कोसेगी, और कभी कोई लड़का या लड़की बेतरबियत बाकी नहीं रहेगी, और कभी कोई क्लैश और झगड़ा किसी सोसाइटी और माशरे में नहीं होगा, और लोगों के दरमियान सच्ची मोहब्बत होगी, और हर इंसान सार और हमदर्दी और गमखारी के जज्बात रखेगा, और हर आदमी अपने मफाद को दूसरे के लिए कुर्बान करेगा। ऐसा कानून अता फरमाया गया है। लोग ही निकम्मे और नालायक हैं कि ना खुदा की कायनात पे गौर करते हैं, ना खुदा के कवानीन छोड़ा, इन्हें भी छोड़ा, और उसके बाद जदीद और कदीम और इस्लामी और गैर इस्लामी की तकसीम अंग्रेजों से मुतासिर होकर कायम कर दी। तो मदरसे को अलग काट दिया, स्कूल को अलग, और दारुल उलूम को अलग, और कॉलेज को अलग, और जामिया को अलग, और यूनिवर्सिटी को अलग अलग। ये तकसीम 1300 साल के अरसे में हिंदुस्तान की इसी सरजमीन में, जब अफगानिस्तान से लेकर लंका तक हमारी हुकूमत थी, और जब बंबई के एक किनारे से बर्मा तक फुरेरे लहरा रहे थे, 1300 साल के इस अरसे में हमने कभी ये क्लैश नहीं किया, हमने कभी इल्म और इल्म को नहीं टकराया। हमने अपने मदरसे में, तालीमगाह में, जो हम मदरसे का लफ्ज बोलते थे उसके माने स्कूल, उसके माने तालीमगाह, उसके माने इंस्टीट्यूशन, उसके माने दारुल उलूम, ये तो आपने समझ लिया कि ये वो अलग है, ये अलग। दो सगे भाइयों को आपने सौतेले वालों के दरमियान जुदाई कायम कर दी, खलीज आपने कायम की, गैप आपने किया, यानी आपने अंग्रेजों की चालों से मुतासिर होकर ये इस नतीजे तक आप पहुंचे। वरना हमारे मदरसे से मुफस्सिर, मुहद्दिस, फकीह, मुफ्ती, काजी और दाई, इमाम, खतीब जैसे ये लोग तैयार होते थे, वैसे ही मदरसे ही से, उसी के डिपार्टमेंट से, उसी के किसी टीचर से पढ़कर डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, साइंटिस्ट, हयातदान, फलकियात के माहिरीन, जुग्राफिया के माहिरीन, जनरल नॉलेज से खूब अच्छी तरह से वाकफियत रखने वाले जुग्राफिया के माहिरीन, हर इल्म के माहिरीन उसी से पैदा होते थे। 1300 साल तक, जब तक कि अंग्रेजों की बालादस्ती और साम्राज्य हमारे मुल्कों पर हावी नहीं हुआ, हमारा सिस्टम। अब ये दौर है कि साहब आज स्कूल चले गए बाईं तरफ तो मदरसे चले गए दाईं तरफ, और मदरसे से मौलाना और स्कूल से मिस्टर और मास्टर पैदा होने लगे, और दोनों के हुलिये बदल गए, दोनों की तहजीब बदल गई, दोनों की जबान बदल गई, दोनों के दरमियान कल्चरल और सकाफती गैप पैदा हो गया, दोनों के मामलात में इतना फर्क हो गया कि लगता है कि एक दूसरे को पहचानते नहीं। ये एक फितना था जो पैदा हुआ। आज दोबारा कोशिश की जा रही है कि स्कूल को फिर से मदरसा बना दिया जाए, मदरसे को फिर से स्कूल बना दिया जाए, यानी दोनों के दरमियान की खलीज को पाट दिया जाए, और मिल्लत के दो धड़े जो हो गए थे, बताया जाए कि ये दो धड़े नहीं हैं, ये एक ही हिस्सा है, एक जान है, दो कालब है, यानी जिस्म के दो हिस्से होंगे लेकिन जान एक, धड़कता दिल एक, दिमाग एक, अकीदा एक, फिक्र एक है, कल्चर एक है, अंजाम एक, आगाज एक है, और उम्मत एक है, मिल्लत एक है, नबी आखिरुज़्ज़मां एक, किताब एक। इस वहदत की तरफ लाना है, और इस वहदत की तरफ लाने के लिए ऐसे स्कूल होने चाहिए। असल तो ये होना चाहिए कि फिर हमारे वैसे इंस्टीट्यूशंस हों जिनमें ये तफरीक खत्म हो जाए, असल तो ये काम, लेकिन उसमें देर लगेगी
क्योंकि बहुत कुछ टूट चुका है, बिखर चुका है। जब टूटे चीज़ें टूट जाती हैं, बिखर जाती हैं, तो जोड़ते जोड़ते वक्त लगता है। ज़ख्म हो जाते हैं तो मुंदमिल होते होते एक ज़माना दरकार होता है। इंसान हॉस्पिटलाइज होता है तो कुछ वक्त चाहिए, उसके बाद सेहत उसको मिलती है। अब हम सेहत की तरफ बढ़ रहे हैं, यानी स्कूल के अंदर सही कदरें पैदा की जा रही हैं, अकीदे को उसकी बालादस्ती उसकी कायम की जा रही है। स्कूलों के माहौल पर कोशिश ये की जा रही है कि इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक की निस्बत को स्कूल में कायम कर दिया जाए, और मदरसे में कोशिश हो रही है कि वो मालूमात जो हासिल होनी चाहिए उनको, यानी खुदा ताला का तशरीई इल्म और तकवीनी इल्म, जिनके दरमियान दूरी पैदा हो गई, इन दोनों को फिर एक दूसरे के करीब कर दिया जाए, ताकि कायनात का इल्म और अल्लाह के कानून का इल्म दोनों बहम आमेज हो जाएं। खूब याद रखिए, नेचर और फितरत और रिलीजन और दीन में कोई फर्क नहीं। नेचर और फितरत में फर्क है तो इसका मतलब बीच में कोई काफिर घुस गया जिसने ये फर्क पैदा किया। अल्लाह ताला अपने कलाम पाक में फरमाता है, फितरत अल्लाह अल्लती फतर الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن اكثر الناس لا يعلمون। अल्लाह ने जो नेचर बनाई है, जो फितरत बनाई है, जिसके मुताबिक इंसानों को पैदा किया है, और अल्लाह की तख्लीक में कोई तब्दीली भी नहीं हो सकती है, यही सही दीन है। देखिए, फितरत अल्लाह ही सही दीन है, यानी खुदा की बनाई हुई कायनात, खुदा का बनाया हुआ कानून है। दोनों में डिफरेंस हो सकता है? हरगिज नहीं। وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا। अगर अल्लाह की तरफ से न होता, किसी और की तरफ से होता, तो उसमें कंट्रडिक्शंस होते, उसमें इख्तिलाफात और तजाद होते। लेकिन क्योंकि वो भी अल्लाह का बनाया हुआ, ये भी अल्लाह का बनाया हुआ, इसलिए एक इरादा, एक तसर्रुफ, एक मशीयत कार फरमा है, कोई डिफरेंस नहीं। लेकिन थ्योरीज के बलबूते पे आप कुछ बात करेंगे या अपनी तरफ से मिलावट कर देंगे तौहीद में, अकीदे तौहीद साफ सुथरा नहीं रहेगा, शिर्क करने लगेंगे, किसी और को खुदा बना बैठेंगे, सर किसी और के सामने पटकेंगे टेकेंगे, और बुत को और कब्र को खुदा समझ लेंगे, तो समझ लीजिए कि रास्ता गलत हो गया। और जब रास्ता गलत हो जाएगा तो नतीजा गलत निकलेगा। इसलिए रास्ते को सही करना है कि वो ईश्वर वो मालिक एक, उसकी मोहब्बत पर जुड़ना है, उसकी बंदगी करना है, उसके नाम से हर इल्म हासिल करना है। बड़े से बड़े कॉलेज में और बड़ी से बड़ी यूनिवर्सिटी में क्या पढ़ाया जा रहा है? वही पढ़ाया जा रहा है जो कुरान ने पढ़ाया था। लेकिन कुरान वालों ने वो इल्म छोड़ दिया तो फिसड्डी और बैकवर्ड, उनकी गलती है। अभी आपने सुना था मौलाना मुफ्ती नज़ीर साहब से कि मुसलमानों में कितने बड़े बड़े साइंटिस्ट और डॉक्टर्स और इंजीनियर्स हुए, बू अली सीना का नाम। आज भी यूरोप में और सोवियत यूनियन जो पहले था और अब जमहूरियाएं अलग हो गई, वहां बू अली सीना के नाम पर एकेडमीज, अल कानून जो उनकी मेडिकल साइंस पर किताब है, सबसे बड़ा माखज और रेफरेंस बुक है मेडिकल साइंस की। और जो जदीद एलोपैथी है वो उस यूनानी पैथी जिसको मुसलमानों ने लेकर बहुत तरक्की दी और उसको अरबिक पैथी और इस्लामिक पैथी बना दिया, उसी पैथी से एलोपैथी निकली है, और स्पेन के जरिए से यूरोप में ये सारा इल्म पहुंचा। लेकिन उन्होंने डेवलप किया और हम ठहर गए। ये हमारी काहिली है, निकम्मापन है, जहालत है और बदवियानापन है कि हम इल्म को जब छोड़ा तो हम बैकवर्ड हो। इल्म से ही इंसान सही रास्ते का पता चलाता है, और इल्म से तरक्की जुड़ी हुई है। जो कौमें इल्म हासिल करती हैं वो तरक्की करती हैं। छोटी सी हुकूमत इसराइल की है, लेकिन उनके यहाँ कोई मिनट ऐसा नहीं गुजरता कि वो कोई साइंसी ईजाद है, किसी न किसी ईजाद में उनका दिमाग चलता है। नई घड़ी, नया मोबाइल, नया रेडियो, नई कार, नया हथियार, नई चीज, हर वक्त दिमाग इसमें चल रहा है कि नई नई इजादात की जाएं। और आपका काम यह है कि नया मॉडल कौन सा आया है, चलो पैसा फेंकें खरीदें। कंज्यूमरिज्म है, यानी यहां पर यह हाल है कि पैदा नहीं करना है, प्रोडक्शन काम नहीं है,
सिर्फ कंज्यूम करना काम रह गया है। कौन सा नया मार्का आया है, कौन सा नया मॉडल आया है, कौन सा नया फैशन आया है। औरतें दीवानी है कि कौन सी नई चप्पल ली जाए, कौन सी नई शलवार या कौन सा नया लिबास लिया जाए और नंगेपन को और औरियानियत को इख्तियार किया जाए। नौजवान बेचैन है कि कौन सा नया मॉडल मोबाइल का लिया जाए और कौन सा नया मॉडल किसी मशीन का लिया जाए, इलेक्ट्रॉनिक्स किसी पार्ट का लिया जाए। और बूढ़े भी इसी फिक्र में है कि भाई कोई नया सोफा सेट आया तो घर में उसी को लगवा ले, बिल्डिंग का कोई नया मॉडल हो, इंजीनियरिंग का कोई नया तरीका हो उसे रखें ताकि अच्छी नुमाइश हो और लोग समझें कि बड़े सेठ हैं। तो सब पागल हुए चले जा रहे हैं, यानी सब कंज्यूमरिज्म के रास्ते पर चल रहे हैं कि पैदा कोई करे हम सिर्फ खाएंगे। खर्च की याफ्ता कौमों का तरीका नहीं। इसीलिए छोटी सी हुकूमत ने साइंस की दुनिया पर अपनी हुकूमत कायम करते हुए ऐसी ताकत हासिल की कि 58 मुल्क उसका मुकाबला नहीं कर सकते। और दूसरी तरफ 20-25 करोड़ इस मुल्क में और पूरी दुनिया में 1 अरब से ज्यादा तादाद में मुसलमान इसलिए आज बैकवर्ड हो रहे हैं कि उन्होंने इल्म के रास्ते को छोड़ दिया। लिहाजा जब इल्म का रास्ता इख्तियार किया जाएगा और दोबारा आप अपने हाथ में उसको लेंगे तो एक अबू अली सीना और एक याकूब और एक किंदी और एक फाराबी और एक इब्नुल हैसम और एक गज़ाली और एक इब्ने तैमिया और एक इज़्ज़ुद्दीन इब्ने अब्दुल सलाम नहीं, सैकड़ों अफराद ऐसे पैदा होंगे कि दुनिया फिर मजबूर हो जाएगी कि उनके सामने घुटने टेक दे, सर झुका दे। इसलिए कि मुसलमान इल्म को इस्तेमाल करना चाहते हैं तामीर के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए। मुसलमान इसलिए इल्म हासिल करना नहीं चाहते कि उससे तखरीब करें, हथियार बनाकर लोगों की छतें तोड़ें और जिस्मों को फाड़ें, यह मुसलमानों का काम नहीं। मुसलमानों ने हमेशा ये काम किया, जब भी साइंस को तरक्की दी तो इंसानियत की फलाह और बहबूद के काम किए। शेरशाह सूरी ने इस मुल्क में बंगाल से लेकर पिशावर तक जो सड़क बनाई है आज तक वही सबसे बड़ा। हर 16 मील पर मुसलमानों ने सराय बनाई थी और मुसाफिरों के लिए पलंग लगे रहते थे, बिस्तर लगे रहते थे, ठंडा पानी घड़ों में मौजूद रहता था, खाना पका तैयार रहता था, मुसाफिर आया बगैर किसी पैसे के मुफ्त खाना सर्व किया जाता था और पलंग पर पेश किया जाता था और खिदमतगार हाजिर रहता था। पूरे रोड पर ऐसे हर थोड़ी दूर पर ऐसी सराएं थी। अंग्रेज आया तो होटल और पैसा और लूट और मार आ गई। अब इंसानी हमदर्दी खत्म हो गई और अंग्रेजों से जिन्होंने सीखा उन्होंने भी लूट मार का तरीका अख्तियार किया और एक्सप्लाइटेशन किया कौम का। उसी का ये नतीजा है कि सड़कें खराब, इलाके खराब, महल्ले खराब, तमद्दुन की कोई तरक्की नहीं। पैसा है लेकिन उस पैसे को गलत इस्तेमाल किया जाता है। इसका नतीजा है, ये नतीजा है इस बात का कि सही तहजीब हमारे पास से चली गई, सही अखलाक खत्म हो गए, इंसानियत की हमदर्दी खत्म हो गई। जब दोबारा सही इल्म आएगा, सही हाथों में आएगा, साइंस हमारे हाथों में आएगी तो इंशाअल्लाह फिर आप देखेंगे कि शहर जगमगा रहे होंगे और इंसान इस तरह रह रहे होंगे जैसे बेगुनाह और मासूम लोग हैं, बस्ती मासूमों की आबाद होगी। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हजरत उमर को जज बनाकर एक इलाके में भेजा, एक मुद्दत तक वहां रहकर वापस आ गए। कहने लगे भाई आप वहां से वापस क्यों आ गए? कहने लगे वहां कोई केस ही नहीं, क्योंकि कोई लड़ाई नहीं, कोई केस बनता ही नहीं, तो मेरे पास कोई मुकदमा लेकर आता ही नहीं, क्या करूं, फजूल बैठा रहूं। ऐसी सूरत हाल हुई। हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज ने जब जकात का सिस्टम नाफिज किया और ये कि सबकी हर गरीब की मदद की जाए, हर यतीम और बेवा की मदद हो और सही तौर पर पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन हो, तो सूरत हाल ये हो गई कि अफ्रीका में मराकश और उसके नीचे के इलाके से लेकर आपके चाइना तक जो मुस्लिम इलाके थे वहां कोई आदमी ऐसा नहीं मिला गरीब के जो जकात लेने के लिए तैयार हो, जिसको पैसा दिया गया कहा कि नहीं मुझे जरूरत नहीं, मेरे पास है। ये सिस्टम नाफिज करके दिखा दिया, तारीख में आज वो रिकॉर्ड है, लेकिन सिर्फ पढ़ लेने से तौर पर अगर पैसे को लोगों के दरमियान तकसीम किया जाए और 2.5 रुपए फी सैकड़ा जो जकात मुसलमान पर आयद होती है, हर मुसलमान सही तौर पर जकात अदा करे तो कोई गरीब नहीं रहेगा, कोई परेशान हाल नहीं रहेगा, कोई लड़की बगैर निकाह के बैठी नहीं रहेगी, कोई लड़का निकाह के लिए परेशान नहीं रहेगा कि पैसा आए तो वो शादी करे। ये सारा जो बिगाड़ है वो इसलिए है कि सही इल्म भी हमसे दूर हो गया और उसके साथ जो अमल जुड़ा हुआ था वो दूर हो गया। लिहाजा कदीम और जदीद की तफरीक के बगैर स्कूल और मदरसे को बाहम बगलगीर करने की मुहिम चलाई है।
दोबारा उस इल्म को अपने हाथ में लीजिए कि जिसके बेशुमार डिपार्टमेंट्स होते हैं, लेकिन वो डिपार्टमेंट्स अलग अलग होते हैं, बिल्डिंग्स अलग अलग होती हैं, एक्सपर्ट्स अलग अलग होते हैं, स्पेशलिस्ट अलग अलग होते हैं, प्रोफेसर और रीडर्स अलग अलग होते हैं, लेकिन दिल एक होता है, दिमाग एक होता है। जब तक वो बात नहीं होगी उस वक्त तक इल्म के मैदान में हम कामयाबी सही माना में हासिल नहीं करेंगे। बड़ी खुशी की बात है कि अन्नूर जैसे स्कूलों का क़याम और ख़ास तौर पर कश्मीर के इस मुल्क में जो बहुत से इस्तराब और इंतशार का शिकार रहा है, ऐसे स्कूल में समझता हूँ बहुत बड़ा कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले करेंगे और एक ऐसी नस्ल तैयार होगी जिससे यही इलाका नहीं दूर दराज के इलाके फैजयाब होंगे और वो अफराद जिनका इंतज़ार है दोबारा मुस्तकबिल की तारीख को मिलेंगे और उनके ज़रिए से मुस्तकबिल संवरेगा। दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला ऐसे अच्छे तालीमी इदारे हमारे चप्पे चप्पे पर फैला दें और सही तौर पर लोगों की तरबियत हो, जहन साजी हो और तामीरी रुख पर लोग सोचना शुरू करें और ये समझें कि पूरी दुनिया हमारा मैदान है, हमें वहाँ पर काम करना है और पूरी इंसानियत हमारे नबी की मुखातब है और कुरान तमाम इंसानों के लिए है, नबी तमाम इंसानों के लिए हैं, ये दीन तमाम इंसानों के लिए है। ये नेशनल दीन नहीं है कि किसी कौम या किसी बिरादरी के साथ जुड़ा हुआ हो, बल्कि पूरी मानवता के लिए, मैनकाइंड के लिए दीन अता किया गया है। इसलिए सब तक इस दीन को पहुँचाना है और उन्हें समझाना है और उन बुनियादों पर के जो बुनियादें बड़ी ठोस और मुस्तहकम है। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ऐ अल्लाह हम सबको नफ़ा बख्श इल्म अता फरमा, वो इल्म नसीब फरमा जिसके ज़रिए से हम तेरी ज़ात और सिफ़ात की तजल्लियात को समझ सकें। ऐ अल्लाह अपनी मारिफत नसीब फरमा, ऐ अल्लाह अपनी मोहब्बत अता फरमा, अपनी बंदगी का तौर तरीक़ अता फरमा, ऐ अल्लाह अपने से सही नस्बत नसीब फरमा, अपने नबी की दावत का और उनकी नबूवत और रिसालत का सही फहम अता फरमा, ऐ अल्लाह उसको दुनिया की तमाम ज़बानों में मुंतकिल करने की सलाहियत अता फरमा, ऐ अल्लाह दुनिया के तमाम उलूम को अपने दायरे में लाकर उनको इंसानियत की खिदमत के लिए इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमा, ऐ अल्लाह हमारे सीनों को इस्लाम के लिए खोल दे, तौहीद हमारे गहराई में जागुजी फरमा दे। ऐ अल्लाह तू ही वहदहू ला शरीक लहू है, तेरा कोई शरीक नहीं, अल्लाह तू बस अकेला है और सारी कायनात तेरी है, हम तेरे ही सामने झुकते हैं, तेरी इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं। अल्लाह तो हमारी नुसरत फरमा, अल्लाह हमको हमारी पसमानदगी से, जिल्लत से, रुसवाई से, बिखराव से, इंतशार से निकाल कर हकीकी माना में अल्लाह अपना ताल्लुक भी अता फरमा, तरक्की अता फरमा, खुशहाली नसीब फरमा, अल्लाह अकली और फिक्री और जिस्मानी आज़ादी नसीब फरमा, हर खैर मुकद्दर फरमा, हर बुराई से नजात अता फरमा, अल्लाह पूरी इंसानियत का दर्द नसीब फरमा, अल्लाह पूरी इंसानियत तक इस दावत हक को मुंतकिल करने की हमें सलाहियत अता फरमा, कुदरत नसीब फरमा, अल्लाह अपने फजल से इस स्कूल को कबूल फरमा, इसको खूब बरकत अता फरमा, जिन्होंने इसको कायम किया, जिन्होंने इसकी मदद की, जिन्होंने अपने बच्चों को भेजा, जिनके वालिदैन को यह नेमत नसीब हुई और जिन अहले ताल्लुक ने ताल्लुक का इजहार किया इसके साथ और इस तरह के जितने भी तालीमी और तरबियती इदारे हैं उनके साथ, उन सबको नवाज दे, उनको खैर बरकत अता फरमा, अल्लाह उनके बच्चों को अच्छा शहरी बना दे, अच्छा फर्द बना दे, अच्छा इल्म उनको अता फरमा, जिस इल्म से तमाम इंसानों का नफा हो, जिस इल्म से इस इलाके का और पूरी दुनिया को फायदा हासिल हो, अल्लाह अपने फजल करम से हम में से जो लोग गुजर चुके इस दुनिया से जा चुके उनकी मगफिरत फरमा, उनके दर्जे बुलंद फरमा, उनकी सयाद से दरगुजर फरमा, अला जो मौजूद है उनको दीन पर इस्तेकामत आता फरमा, अला जो बीमार है उनको शिफा आता फरमा, अला जो परेशान हाल है उनकी तमाम परेशानियाँ दूर फरमा दे, अला अपने फजल करम से हम सबको कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला व सल्लम अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबी अजमईन बिरहमतिक या